अभी ठंडी आएगी, सर्दी जुकाम बहुत परेशान करता है, छोटे बच्चों की तबीयत बड़ी खराब होती है, तो महिलाओं को आप क्या संदेश देंगे कि अपने किचन से क्या उठाएं कि जो सर्दी है वो स्वस्थ होकर गुजर जाए? काली मिर्च, अदरक और दालचीनी तीनों को थोड़े से पानी में डाल के बॉईल करें। बॉईल करके वो पानी बच्चों को पिला दें छान के। अगर बड़े हैं तो बीच में ही खिला दो सब कुछ, तो उससे एकदम चेस्ट जो है क्लीन होती है। और हो सके तो उनको बच्चों को हल्दी और हनी दूध में मिला के दिया जाए रात को, तो बहुत चैन की नींद सोते हैं। ऐसे करना, थोड़ी सी ऐसे हल्दी आधा चम्मच, उसमें 1 चम्मच हनी मिला के उसको ऐसे बच्चे को चटा दो। आराम से सुबह पूरी छाती उसकी खुली होती है, कोई प्रॉब्लम नहीं।